हेलो मॉमीज। आइए जानते हैं कि बच्चे को बर्प यानी डकार दिलाने के क्या क्या फ़ायदे होते हैं। पहला फ़ायदा ये है कि बच्चे को दूध अच्छे से पचता है यानी डाइजेस्ट होता है। दूसरा है बच्चे को कॉलिक पेन की शिकायत नहीं रहती। तीसरा है कि बच्चा दूध को एस्पिरेट नहीं करता है। चौथा है बच्चा दूध पीने के बाद उल्टी नहीं करता। अब जानते हैं कि अगर हम बच्चे को बर्प नहीं करवाते हैं तो क्या क्या शिकायतें रहती है। पहला, बच्चे को कॉलिक पेन रहता है। दूसरा, वेट लूज होता है। तीसरा, एस्पिरेट होने के चांस होते हैं। वीडियोस पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।